आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमः। तो आज आप लोगों के समक्ष एक औषधि बतलाने जा रहा हूँ, जिससे आपके मस्तिष्क में या फेफड़े में या गले में जो कफ जमा हुआ है वह बिल्कुल निकल जाएगा। जिनके नाक बिल्कुल जाम रहते हैं और मस्तिष्क में भी काफ़ी कफ बढ़ गया, इसके कारण सर दर्द करता रहता है और फेफड़ा जो है उसमें इन्फेक्शन हो गया है, चाहे सामान्य रूप से कोई कफ की परेशानी है, चाहे अस्थमा वगैरह से के कारण है या ब्रोंकाइटिस है, तो ये सब जो है आप ठीक कर सकते हैं इसे। यहाँ तक कि कोरोना से संबंधित जो कफ होता है, जो काफ़ी चिपचिपा होता है, निकलता नहीं है, जो मैं आपको औषधि आज बताने जा रहा हूँ, उससे वो सब निकल जाएगा और इतना आसानी से निकल जाएगा, इतना सस्ते में निकल जाएगा, गारंटी से निकल जाएगा और मात्र 3 दिन में निकल जाएगा। और इस औषधि की मैंने ही खोज की है और मैं चाहता हूँ कि यह सबके लिए उपलब्ध हो, क्योंकि इसके कारण बहुत लोग मृत्यु हो जाती है। जिनको निमोनिया हो जाता है और बचपन में निमोनिया हो गया है और कफ से संबंधित जिसे परेशानी होती है, कई तरह के दवाएं उनको दी जाती है, यहाँ तक कि इन्हेलर दिए जाते हैं और उससे वे सांस भी नहीं ले पाते हैं ठीक से, चौक हो जाता है बिल्कुल, और नाक जाम होने के कारण जो है उनकी मृत्यु तक हो जाती है, हृदय गति रुक जाती है। या बुढ़ापे में भी जिन लोगों को बहुत परेशानी हो जाती है सांस से संबंधित और कफ जम जाता है, डॉक्टर ग्लूकोज चढ़ाने लगते हैं और ग्लूकोज बहुत ज़्यादा कफ बनाता है, तो वह जो है मृत्यु का कारण बन जाता है बहुत बूढ़े लोगों में। हमारे बहुत करीबी लोग भी इसमें गुजरे हैं, तो हमें इसकी बहुत पीड़ा रही है। तो आपको मैं बताता हूँ कि किस तरह से आपको यह बनाना है और आपको अपने घर में ही बना लेना है। और बहुत बड़ी बड़ी जो दवाइयाँ ब्रांडेड आती हैं, वे सब इसके सामने में बिल्कुल ही फेल है। ये इतना प्रभावी है, आप खुद देखेंगे। दवा लेते ही 10 मिनट के भीतर ही आपका कफ छटना शुरू हो जाएगा। 10 मिनट भी मैंने ज़्यादा बोल दिया, 5 ही मिनट समझ लीजिए, इतना असर होता है। कफ पतला कर देगा, कफ को एकदम निकाल देगा। कफ जब गाढ़ा हो जाता है तो जम जाता है, चिपक जाता है और भी ज़्यादा जम जाने पर सूख जाता है, सूख करके जो है अस्थमा का रूप ले लेता है। तो अस्थमा के जितने भी मरीज हैं वे सब इससे पीड़ित होते हैं, क्योंकि वो कफ चूँकि जम चुका होता है तो उनको बार बार खांसी आती है, लेकिन कफ निकलता नहीं है क्योंकि कफ सूखा रहता है। तो इससे कफ निकलना शुरू हो जाएगा, आपका सब कफ निकलेगा और जो जाम है वो बिल्कुल एकदम फ्रेश एयर आएगा, दोनों नाक के जो नसापुट है वे खुल जाएंगे। आपको इसमें क्या क्या करना है, आपको इसमें मटेरियल क्या लेना है, 4 मटेरियल लेना है सर। पहला गर्म पानी, दूसरा नमक, तीसरा फिटकरी और चौथा सोडा बाइकार्ब। ये 4 आइटम ही हैं और इन 4 आइटम से ये एकदम तैयार हो जाएगा। आप अपने घर पर इसको तैयार कर लेंगे, किचन में सब मिल जाता है, किचन में सभी लोग रखते हैं इसको। तो अब आपको करना क्या है, अनुपात क्या होगा, 40 चम्मच जो है वह आपको लेना है पानी, 1 चम्मच फिटकरी डालिए, 1 चम्मच नमक डालिए और 1 चम्मच सोडा बाइकार्ब डालिए। और यदि कोई शिशु है, यानी 5 बरस से नीचे के बच्चे हैं, तो आपको ये जो 40 चम्मच मैंने बताया जो पानी का, उसको आपको 80 चम्मच कर देना है, डबल कर देना है आपको। 80 चम्मच पानी में आपको ये बनाना है और सामान्य लोगों के लिए 40।
और आपको एक बड़ा बर्तन लेना है, क्योंकि इसका रिएक्शन होगा और काफ़ी झाग निकलेगा और आपको उसको चलाते रहना है तब तक, जब तक कि वो झाग जो है शांत ना हो जाए, तब तक चलाते रहना है। आपको मैं बना करके दिखाता हूँ सामने में ही, तो आप देखिए। ये जो है इसमें पानी है, इसके पानी को मैं निकाल लेता हूँ ग्लास में। बीस चम्मच हुआ है। चालीस चम्मच हो गया। अब इसमें नमक 1 चम्मच डाल दे रहा हूँ, 1 चम्मच नमक। तो चलाइए पूरा, ये घुल जाएगा थोड़ी देर में। पूरा घुल चुका है। अब 1 चम्मच फिटकरी इसमें डालेंगे। एक चम्मच फिटकरी। फिटकरी को पहले पीस लेंगे आप, पीस करके पाउडर जैसा बना लेंगे, फिर 1 चम्मच निकालना आसान रहेगा। फिटकरी घुल चुकी है। अब 1 चम्मच जो है सोडा बाइकार्ब डाल रहा हूँ, खाने वाला सोडा इसको बोलते हैं, किचन में रहता है। 1 चम्मच इसको डाल रहा हूँ। अब देखिए झाग निकल गया, थोड़ा छोटा सा गिर गया। थोड़ा बड़ा बर्तन लीजिएगा, मेरे पास कोई इतना बड़ा बर्तन नहीं था, थोड़ा सा गिर गया है, कोई बात नहीं है। तो इसको आप चलाते रहेंगे जैसे इसका झाग जो है एकदम ख़त्म हो जाए। जब ये रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगा तो ये सफ़ेद हो जाएगा, सफ़ेद रंग का हो जाएगा। और जब ये सफ़ेद रंग का हो जाएगा और सामान्य हो जाएगा तो इसको आपको एक जो ड्रॉपर आता है, आई ड्रॉपर है, तो आई ड्रॉपर में आप इसको डाल लेंगे, आई ड्रॉपर में। और फिर उसी को सिर को पीछे करके नाक में, दोनों नाकों में
जो है 2-2 बूंद डालेंगे, दोनों नाकों में 2-2 बूंद। अगर ज़्यादा है तो आप 3 बूंद भी डाल सकते हैं। अगर कफ ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा, तो 3 बूंद भी डाल सकते हैं। वैसे 2 बूंद पर्याप्त है सामान्य के लिए, लेकिन आप 3 बूंद भी डाल सकते हैं। 3 बूंद इस नाक में, 3 बूंद इस नाक में आप डाल देंगे। और सुबह डालेंगे, दोपहर डालेंगे और शाम डालेंगे। सामान्य स्थिति में अगर बहुत ज़्यादा परेशानी है तो आप इसे 4 बार भी डाल सकते हैं, सुबह, और मतलब हर 8-8 घंटे पर आप डाल सकते हैं। तो ये से ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा परेशानी होती है तो फिर आप जो है 6-6 घंटे पर डालिए 4 बार। अधिक से 24 घंटे में 4 बार डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। सामान्यतः 3 बार डालना है, लेकिन मान लीजिए कि ज़्यादा परेशानी होने पर 4 बार ये डालेंगे। देखिए ये बिल्कुल जो है अब ये तैयार हो गया है। अब इस तरह कोई बोतल ले लें और इसमें जो है ठंडा हो जाने पर से आप उसमें भर कर अपने घर पर रख सकते हैं। तो मान लीजिए कि इसको मैंने इसमें डाल दिया। इस तरह से आप इसको संभाल कर रख सकते हैं। अब इसी में से निकाल करके आप प्रयोग कीजिए, ड्रॉपर में डालिए। जैसे मान लीजिए कि ये ड्रॉपर है, इसको खोल करके और इसमें से इसको निकाल करके और इसमें भर करके डाल दीजिए। अब फिर इसमें नाक में 2 बूंद इधर 2 बूंद इधर डाल देंगे और सुबह दोपहर शाम 3 बार लेंगे और ज़्यादा हो जाने पर 4 बार भी आप ले सकते हैं। तो ये आप प्रक्रिया पूरी हो गई। मस्तिष्क का कफ, चाहे गले में कफ है या फेफड़े में कफ है या नली में कफ है, पूरा निकाल देगा। कफ से छुटकारा सिर्फ 3 दिन में होगा, गारंटी के साथ होगा। आप इसका प्रयोग कीजिए। ये मैंने आप लोगों के लिए बनाया है और बड़ी जो आप महंगी दवाएं खरीदते हैं और उनसे कोई लाभ भी नहीं होता, आप इसे देखेंगे कितना बढ़िया लाभ होगा। कफ से बराबर के लिए छुटकारा आपको हो जाएगा और आपके हाथ में क्या होगा। किसी प्रकार का कोई सिरप वगैरह जो है बहुत सफल नहीं है, यही सफल है। हरिओम।